नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आसिफ इकबाल और आप देख रहे हैं इंडियन स्पोकन इंग्लिश। आज के इस वीडियो में जानेंगे कि हॉर्स के साउंड को क्या कहते हैं, घोड़े के साउंड को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो घोड़े को साउंड को इंग्लिश में नी कहते हैं, NEIGH, नी। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।